हाय फ्रेंड, कफेक्स डीएस सिरप को सूखी खांसी, गले में खराश, एलर्जी सिम्टम जैसे बंद नाक, नाक से पानी आना, छींके आना आदि प्रॉब्लम में दिया जाता है। फ्रेंड्स, ये एलोपैथिक सिरप है जो कि इसे डॉक्टर मोरपेन लिमिटेड कंपनी मार्केटिंग करती है और ये 100 ml साइज में आती है जिसका प्राइस 82 रुपीज़ है। फ्रेंड्स, इसे आप अपने नज़दीकी मेडिसिन शॉप या ऑनलाइन वेबसाइट से आप इसे मंगा सकते हैं। फ्रेंड्स, इसे डॉक्टर के परामर्श से यूज करें, किसी कहने पर इसका यूज बिल्कुल ना करें। ऐसे महत्वपूर्ण मेडिसिन संबंधी जानकारी प्राप्त करने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। थैंक यू, धन्यवाद।